हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको एक नई वीडियो में जो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। नो कॉफ सिरप आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नो कॉफ सिरप है। जो आपके सामने है, आप देख रहे हैं ये क्या क्या चीज़ में काम करेगा। ये एलर्जी में भी काम करेगा और देखिए क्या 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 में काम करता है। पहले तो आप देखिए, यह 120 ml में आता है नो कॉफ सिरप और ये MDL कंपनी का है। इसका MRP है 85 रुपया और ये 5 साल चलता है। ये 5 साल में एक्सपायर होता है। और इसका कॉम्पोजिशन जानिए। जस्टिसिया आधा टोडा क्यू, अमलोकी क्यू, जिंजीबर क्यू जो अदरक से बनता है, जिंजीबर क्यू, सोलानियम एक्स क्यू और लास्ट में है टर्मरिक क्यू, यानी हल्दी से बना है। इसमें सब में 5% 2% ऐसे करके सब मिलाया गया है। ये आपको होम्योपैथिक दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। आप इसे खांसी में, कोई भी खांसी में यूज कर सकते हैं। आपकी सूखी खांसी हो या बलगम हो, दोनों में आप यूज कर सकते हैं। इसका डोज है एडल्ट 1 टेबी दिन भर में 3 बार खाइए। दिन में 3 बार, सुबह 1 टेबी, दोपहर को 1 टेबी और शाम को 1 टेबी। और बच्चे को उसका हाफ कर दीजिए, आधा टेबी सुबह और शाम खिलाइए उसको। हाफ टेबी सुबह, हाफ टेबी शाम को। और ठंडे चीज़ मत खाइएगा, ठंडे से खांसी बढ़ती है। और ये MDL कंपनी का है, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तब तक के लिए बाय बाय।